साउंड इफेक्ट लगाने से एक फर्क तो पड़ जाता है कि आपकी वीडियो एक प्रोफेशनल तरीके से, एक मस्त तरीके से बढ़िया बन जाती है। और आपकी वीडियो में जब भी कोई नई चीज आप उसमें बताते हो, जब कोई भी नया उसमें क्लिप आती है, तो उसमें एक साउंड इफेक्ट लगता है, तो उसमें अलग ही तरह की साउंड आता है और आपकी वीडियो बहुत प्रोफेशनल तरीके से लगने लग जाती है। हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? मैं आशा करता हूँ आप ठीक होंगे। अभी इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कि आपको साउंड इफेक्ट कैसे लगाने हैं और किस तरह से साउंड इफेक्ट हमको यूज कर रहे हैं अपनी वीडियो में, और कहाँ से हमें इन वीडियो को, साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करना है और किस तरह से लगाना है जिस तरह से हमारी वीडियो दूसरे क्रिएटर की तरह प्रोफेशनल तरीके से दिखे। बहुत क्रिएटर ऐसे होते हैं जिनको साउंड इफेक्ट लगाना नहीं आता। वे सोचते हैं कि ये साउंड इफेक्ट कहाँ से आया और ये कहाँ से लगते होंगे, लेकिन साउंड इफेक्ट लगाना आज के टाइम में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत क्रिएटर देखे होंगे आपने, वो साउंड इफेक्ट अपनी हर वीडियो में लगाते हैं। कोई नई क्लिप आती है, कोई नया फोटो आता है, तो उसमें कुछ भी चीज के बारे में जैसे बताते हैं, व्यूज के बारे में बताते हैं, सब्सक्राइबर के बारे में बताते हैं, तो उसके बारे में साउंड इफेक्ट आता है, एक अलग ही तरह की आवाज आती है। तो उससे आपको मैं बताने वाला हूँ कि साउंड इफेक्ट कैसे लगाते हैं और किस वेबसाइट से लगते हैं। तो आपको ये वीडियो कंप्लीट एंड तक वॉच करनी है। तो चलो बताते हैं। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि हर नई वीडियो आने पर आपके पास नोट। और साउंड इफेक्ट लगाने के क्या फायदे होते हैं वीडियो में लगाने से? वीडियो में साउंड इफेक्ट लगाने के बहुत ज्यादा फायदे हो जाते हैं, और वीडियो जो होता है ना, वो एक प्रोफेशनल तरीके से लगता है आपका वीडियो। और आप इन साउंड इफेक्ट का यूज करके अपनी हर वीडियो को एक अच्छी और एक प्रोफेशनल तरीके से बना सकते हो। आपको पहले गूगल को ओपन करना है, आपको सर्च करना है उसमें माई इंस्टेंट। माई इंस्टेंट आपको सर्च कर लेना है, और जो आपके यहाँ से आपको फर्स्ट सर्च नंबर करना की है, वेबसाइट आएगी, आपको उस पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक कर क्लिक लेना है। करने के बाद यहाँ पर तो बहुत सारे आपको यहाँ साउंड पर इफेक्ट बहुत सारे साउंड खुल इफेक्ट दिख जाते हैं, जाते हैं। जो कि हमें यहाँ पर ट्रेंडिंग इंडिया, दिख रहे हैं। माई इंस्टेंट, बहुत सारे साउंड ट्रेंडिंग वाले इफेक्ट हैं, हैं। जैसे फर्स्ट नंबर का है फा वाला है, दूसरा है, दूसरा भी एक फा मिनट, वाला ये है, फा ये वाला है, कुछ थोड़ा सा कम आवाज वाला है, तीसरा। फायर डब्ल्यू, अरे हम बाप रे, आपको एक एक करके सुनाता हूँ। एनिमी वायर, बहुत सारे साउंड हेलो इफेक्ट हैं इसमें, जो आपको चिकन, आप इसमें से डाउनलोड करके अपनी वीडियो में मतलब यूज कर सकते हो। मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। ये एनिमी, जैसे यहाँ पर ये बहुत सारे हैं। फा आप देख सकते हो यहाँ पर, ये आ गया। ये वाला फनी लाफ, अभी मजा आएगा ये ना देखो भिड़ो, बहुत सारे वीडियो में देखते हैं। पहले से नागिन निकल। ये देखो, रुको जरा। रोम रोम भाइयों। यहाँ से आपको ये सभी मिल जाते हैं। और इसके बाद आपको कैसे डाउनलोड करना है, ये फा वाला है, हम इसको डाउनलोड करना चाहते हैं। तो हम क्या करेंगे, फा वाले को डाउनलोड करने के लिए फर्स्ट नंबर पर इस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद हमें जो बहुत सारे ऑप्शन दिख जाते हैं, ऐड टू माई साउंड बोर्ड, शेयर, कॉपी लिंक, रिपोर्ट। तो आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर डाउनलोड MP3 पर क्लिक करना है और ये आपका डाउनलोड हो जाएगा, क्योंकि मैंने पहले से ही डाउनलोड कर रखा है। तो आप यहाँ पर सीधा आपका डाउनलोड हो जाएगा, तो आप डाउनलोड कर लेना। तो इस तरह से आप आसानी से दूसरा भी इस तरह से डाउनलोड हो जाएगा। क्योंकि हम कोई और आपको डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। एक तो आपको करके दिखाया, वो मैंने डाउनलोड कर रखा है, बाकी ये वाला करके दिखाता हूँ, रुको।
पंच साउंड, ये करके दिखाता हूँ आपको। पंच साउंड वाला इस पर क्लिक किया मैंने, यहाँ से डाउनलोड MP3 पर क्लिक किया। अभी थोड़ा प्रोसेसिंग ले रहा है, ये देखो डाउनलोडिंग स्टार्ट। डाउनलोड करके आपको कहाँ पर इसको सुनना है वो आपको दिखा देता हूँ। आपको कोने में 3 डॉट का ऑप्शन दिख रहा होगा, वहां पर क्लिक करके डाउनलोड ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर आ रहा होगा और इसको हम इसे यहाँ पर सुन सकते हैं। यहाँ से हमको नो कॉपीराइट म्यूजिक मिल जाता है। गाइस, आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, वंदे मातरम।